एक भाई ने लिखा जी मुझे बहुत पुराना केरा है, गले में बलगम गिरती है, इसके लिए कोई दवाई नहीं है और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह केरे का इलाज बग़ैर दवाई के सिर्फ लंबा सजदा करो, सिर्फ लंबा सजदा करो, सिर्फ लंबा सजदा करो। जिस भाई को केरा है सिर्फ लंबा सजदा करो, सिर्फ सजदा करने से आपका केरा 100% ठीक हो सकता है।